नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? स्वागत है आप सभी का बेस्ट हेल्थ इंडिया में। मैं ग्रामीण चिकित्सक एमडी खुर्शीद आलम आज फिर एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आपके घर में कोई नन्हे मुन्ने जन्म लिए हैं और उसे एक दिन बाद 2 दिन बाद खांसी होना शुरू हो जाए तो आप क्या करें। जी हाँ दोस्तों, अक्सर बच्चे जब जन्म लेते हैं तो जन्म होने के 2 दिन 3 दिन बाद उसके सर्दी खांसी हो जाती है, उसके आंख लग जाते हैं हल्के हल्के और बच्चे खांसी करते हैं, उसको बहुत दिक्कत होते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो उस स्थिति में आप क्या करें। जी हाँ दोस्तों, तो आप अपने मार्केट में जाइए और किसी भी मेडिकल स्टोर से ये एलेक्स प्लस ड्रप जो देख रहे हैं, ये एलेक्स प्लस ड्रप जो है पेडियाट्रिक ड्रप्स है और बहुत अच्छा ड्रप है। इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा है। ये ग्लेनमार्क कंपनी का है। जी हाँ दोस्तों, इसमें कंपोजिशन जो आप देख रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, इसमें कंपोजिशन है फेनिलेफ्राइन हाइड्रोक्साइड एंड ये जो है क्लोरफेनिराइमाइन। जी हाँ दोस्तों, और माइलेट, इस तरह कंपोजिशन है। जी हाँ दोस्तों, यह ड्रप जो है आप अपने बच्चे को सुबह शाम स्तनपान कराने के बाद यानी दूध पिलाने के बाद 5 बूंद जो है, और इसके अंदर ड्रप है, उस ड्रप के सहायता से, जी हाँ दोस्तों, ये पिलाने वाले ड्रप की सहायता से 5 बूंद सुबह 5 बूंद शाम को पिलाइए। आपका बच्चे का खांसी जो है दूर हो जाएगा। अगर इससे हल्की फल्की खांसी छूट रहा हो फिर हो जाए तो आप इसके साथ में जो है, जी हाँ दोस्तों, इसके साथ में आप जो है स्विच ड्रॉप देख रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, ये ड्रॉप का आप यूज करें। इसके अंदर में वाटर है और उस वाटर को घोल लें दवाई के साथ और सुबह शाम ये भी 5 बूंद दें और आपका बच्चे का जो है सर्दी खांसी जो है नाक से पानी जाना 100% दूर हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप एक बार यूज करके देखिए, आपको खुद इसका रिजल्ट पता हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अभी तक मेरा चैनल बेस्ट हेल्थ इंडिया सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए और बगल में बेल का बटन दिखाई देंगे, उसे भी दबा दीजिए ताकि मेरा नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपको आसानी से मिल जाए। जी हाँ दोस्तों, जब ये आप स्विच ड्रॉप को जब इस वाटर के द्वारा घोलिएगा, इसको मिलाइएगा, तो दवाई मिलाने के 10 दिन तक आप इस दवाई को खिलाना है। जी हाँ दोस्तों, 10 दिन के बाद आप इस दवाई का उपयोग नहीं कर सकते हैं। आप कोशिश करें कि ये दवाई जो है 8 दिन या 9 दिन में ही खत्म कर दें पिला के। जी हाँ दोस्तों, इसके अंदर में जो ये वाटर होते हैं ये 10 ml के होते हैं। आपको 5 बूंद सुबह 5 बूंद शाम को देना है। जी हाँ दोस्तों, और इस ड्रप जो है ये स्विच ड्रप जो है और एलेक्स प्लस ड्रप जो है आप 6 महीना तक बच्चे को खिला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर 6 महीना से आपका बच्चा बड़ा हो जाए तो हम इसके लिए आपको अलग से वीडियो बना के देंगे, और या नहीं तो आप मेरा चैनल पे जाके वीडियो देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस ड्रप जो खिलाइएगा, इस मतलब ये बच्चे का जो है सर्दी खांसी जो दूर होगा, उसमें आपको कुछ सावधानी भी करने होंगे। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि बच्चे का जो माँ जो है वो खाना जो है सूखी खाए और अपने हिसाब से खाए कि हमें क्या खाना चाहिए जो हमारे बच्चे के लिए और हमारे शरीर के लिए जो है फायदे होंगे। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो सबके घर में जानते हैं कि क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए बच्चे की माँ को। जी हाँ दोस्तों, अगर दोस्तों इससे और भी कोई जानकारी चाहिए आप लोगों को तो आप हमें कमेंट के थ्रू ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो जी हाँ दोस्तों लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।